नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स डॉट शिक्षा वेबसाइट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूँगा बेस्ट हेयर ड्रायर फॉर वीमेन अंडर 1300 रुपीज़। 1300 रुपये से कम कीमत में एक बढ़िया हेयर ड्रायर लेडीज़ के लिए। दोस्तों, यहाँ आप जानेंगे मॉर्फी रिचर्ड्स ब्रांड के एक बढ़िया हेयर ड्रायर के बारे में। इसकी अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 1240 रुपीज़, 1240 रुपये। 1300 रुपये से कम कीमत में यह एक बहुत ही बढ़िया हेयर ड्रायर है। इसका बिल्ड, डिजाइन, फीचर्स, फंक्शन सब कुछ बहुत बढ़िया है। अगर आप एक बिजनेस वूमेन हैं और अक्सर टूर पे रहते हैं तो आपके लिए मोस्ट रिकमेंडेड हेयर ड्रायर है मॉर्फी रिचर्ड्स HD031। दोस्तों, इस बढ़िया हेयर ड्रायर के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स डॉट शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इस बढ़िया हेयर ड्रायर का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं मॉर्फी रिचर्ड्स HD031 बेस्ट हेयर ड्रायर फॉर वुमेन, इसके खास टेक्निकल फीचर्स। इसका पावर कैपेसिटी है 1200 वाट। इसमें दिए गए हैं 2 स्पीड लेवल्स। इसमें 2 हीट लेवल्स भी हैं। यह हेयर ड्रायर सपोर्ट करता है यूनिवर्सल वोल्टेज। तो दुनिया के हर एक देश में यह हेयर ड्रायर काम करेगा। वहाँ का इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई चाहे जो भी हो, AC या DC, यह हेयर ड्रायर काम करेगा। इसके कॉर्ड की लंबाई है 1.8 मीटर और इसका वेट है 481 ग्राम्स। यह हेयर ड्रायर फोल्डेबल है, इसको आसानी से मोड़ के पैक किया जा सकता है। यह आपके ट्रैवल बैग में बहुत ही कम जगह लेगा। और मॉर्फी रिचर्ड्स ब्रांड देती है इस बढ़िया हेयर ड्रायर पे 24 महीने की वारंटी। तो दोस्तों, मॉर्फी रिचर्ड्स HD031 बेस्ट हेयर ड्रायर फॉर वुमेन, इसके खास टेक्निकल फीचर्स देखने के बाद अब आइए देखते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स। इसका पहला प्रो फीचर है कि सेफ्टी के लिए इसमें दिया गया है ओवरहीट प्रोटेक्शन। इसके साथ आपको मिलते हैं डिफ्यूजर एंड कंसंट्रेटर। अब डिफ्यूजर और कंसंट्रेटर का क्या रोल है, हेयर ड्रायर को इस्तेमाल करने वाले अच्छी तरह से जानते हैं। इस हेयर ड्रायर में दिए गए हैं कॉर्ड गार्ड एंड हैंगिंग लूप। तो इसके साथ दिए गए 1.8 मीटर कॉर्ड को समेट करके इस हेयर ड्रायर को पैक करना बहुत ही आसान है। और इसमें हैंगिंग लूप भी दिया गया है, तो आप इसे अपने ड्रेसिंग टेबल में दिए गए हुक में आसानी से टांग सकते हैं। इस हेयर ड्रायर का हैंडल कंफर्टेबल ग्रिप के साथ आता है, तो उसको पकड़ना और इस्तेमाल करना बहुत आसान हो जाता है। और यह हेयर ड्रायर सपोर्ट करता है यूनिवर्सल वोल्टेज। दुनिया के हर एक देश में यह हेयर ड्रायर काम करेगा। जहां तक कॉन्स की बात है तो इसमें कूल एयर शॉट के फंक्शन नहीं दिए गए हैं। तो दोस्तों, मॉर्फी रिचर्ड्स HD031 बेस्ट हेयर ड्रायर फॉर वुमेन, इसके खास टेक्निकल फीचर्स, साथ ही प्रोज एंड कॉन्स देखने के बाद अब आइए देखते हैं कि इसके सेल्स बॉक्स में क्या क्या मिलते हैं। इसके सेल्स बॉक्स में मिलते हैं 1 यूनिट हेयर ड्रायर, डिफ्यूजर, कंसंट्रेटर एंड डॉक्यूमेंट्स में वही यूजर मैनुअल एंड वारंटी कार्ड। अगर आप अक्सर ट्रैवल करते हैं तो मॉर्फी रिचर्ड्स ब्रांड का यह पोर्टेबल हेयर ड्रायर सबसे बेस्ट है। डिफ्यूजर के साथ इसका इस्तेमाल मुझे बहुत भाया। घर में इस्तेमाल के लिए भी यह परफेक्ट है। इसको यूज करना और यूज करने के बाद वापस इसको फोल्ड करके रखना बस मिनटों का काम है। मैंने अपने पिछले हेयर ड्रायर रिव्यू प्रेजेंटेशन, जो कि एक्सिस का हेयर ड्रायर पे था, उसमें कहा था कि एक हेयर ड्रायर की मैक्सिमम पावर कैपेसिटी बहुत से बहुत 1200 वाट होनी चाहिए। इससे ज़्यादा की कैपेसिटी बालों को नुकसान पहुंचा सकता है। इस मॉर्फी रिचर्ड्स हेयर ड्रायर की पावर कैपेसिटी है 1200 वाट। इसमें 2 लेवल हीट के हैं और 2 लेवल एयर के, और साथ ही कंपनी देती है 2 साल की वारंटी। मॉर्फी रिचर्ड्स एक रेस्पेक्टेड नाम है इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स के लिए। तो कुल मिला के
लगभग 1250 रुपये की कीमत में उपलब्ध मॉर्फी रिचर्ड्स HD031 हेयर ड्रायर बेस्ट है। अभी आप इसे आंख बंद करके खरीद सकते हैं। लेकिन हाँ, इसमें कूल एयर शॉट के फंक्शन नहीं है। तो अगर आपको अपने नए हेयर ड्रायर में कूल एयर शॉट के फंक्शन चाहिए तो फिर आप ले सकते हैं सिस्का ब्रांड का वह हेयर ड्रायर जिसका रिव्यू प्रेजेंटेशन कुछ हफ्तों पहले ही मैंने किया था। दोस्तों, अगर यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।